Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless you, Lord Jesus. Blessed be your holy name, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sab ki nazrein mujhe yun ghoorti hain jaise maine hai koi paap kiya tooti shishi nahi hoon main tooti mere yesu ne mujhse pyar kiya mere yesu ne mujhse pyar kiya mera har ghaav tera ghaav bana main na bhulungi mere mohsan tu chamakta rahe andheron mein meri duniya tujhi se hai roshan chum loon bad ke tere kadmon ko meri maati bane gifkundan Hallelujah. Lord, we bless your name this evening. खुदावंद हम तेरे नाम की महिमा करते हैं, तेरे जलाली नाम में तेरे हजूर में आते हैं यीशु मसीह। यीशु मसीह, तेरी हजूरी के अबर को भेज हमारे बीच में। यीशु मसीह, तेरे जलाल के साये को भेज हमारे बीच में। यीशु मसीह, तेरी हजूरी के बादल को भेज। हालेलुया, हम तेरी महिमा करते हैं खुदावंद, तेरे नाम को सजदा करते हैं। लॉर्ड, वी ब्लेस यू, वी प्रेज यू। लॉर्ड, वी प्रेज योर नेम, वी प्रेज योर नेम, वी प्रेज यू, प्रेज यू, प्रेज यू, प्रेज यू। लॉर्ड, वी ब्लेस यू, ब्लेस यू, ब्लेस यू, ग्लोरीफाई यू जीसस, ग्लोरीफाई योर नेम, ग्लोरीफाई योर नेम। हालेलुया, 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 हालेलुया। ब्लेस यू जीसस ऑफ नाज़रेथ, ब्लेस यू। हालेलुया, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bless your name, bless your name, bless your name. Hallelujah. मेरे संग मिलके स्वर्ग के जीवित परमेश्वर के पवित्र नाम को हम पुकारेंगे। Hallelujah. Hallelujah. If it is possible for you, if you can stand up, If you can stand up, I want you to face towards east. जिस तरफ सूर्य चढ़ता है उस डायरेक्शन में खड़े हो जाएं। And I want you to take the blessed name of the creator of the universe. Hallelujah. We'll walk like this and we'll take the name Yod. Then we will turn around the opposite direction and we'll walk couple steps and we'll say Hey. Then we turn around and walk towards the north and we say Vav and then we turn towards the southern side and we say Hey. Hallelujah. Mere sang bole sab, agar khade nahi ho sakte jahan bhi baithe hain wahin bole Yod He Vav He Yod He Vav He Sing with me Yod He
वावे एदोनाए योरे वावे एदोनाए योरे वावे एदोनाए योरे वावे एदोनाए योरे वावे एदोनाए सिंग विद मी योरे वावे एदोनाए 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 सिंग विद मी हिज ब्लेसेड नेम योरे वावे एदोनाए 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 हालेलुया When Moses saw the burning bush, it was indeed a spectacular sight. God Almighty did it to draw the attention of a man named Moses. And God Almighty struck a conversation with that man. While he was in the middle of the conversation, the Lord said, "You are chosen vessel. You will go and liberate my people from the land of bondage." Moses asked the Lord God. He said, "Pharaoh is a great emperor. Who am I? What will I tell him? What will I tell him? Who is the God who sent me? What is your name?" Did you know what the Lord say? In English, it is, "I am that I am." Hindi mein main jo hoon so hoon. But God spoke to Moses in Hebrew, Aramaic Hebrew. And God said, "Haya Asher Haya." What is the name of the Lord? Sacred, blessed name of the Almighty. God of our father Abraham, Isaac, and Jacob. God of the 12 tribes of Israel. God of the prophets. God and the Father of our Lord Jesus Christ. His name is Haya Asher Haya. Say with me. Haya Asher Haya. Mere sang kahein. Haya Asher Haya. Haya Asher Haya. Haya Asher Haya. Sing with me. Haya Asher Haya. Haya Asher Haya. Haya Asher Haya. He will heal your sick bodies. He will deliver you from the clutches of the evil one. He will rescue your soul. He will flood your heart with joy unspeakable.
Hallelujah. He will flood your heart with light and glory. Sing with me. Hayya Asher, Hayya, Hayya Asher, Hayya, Hayya Asher, Hayya, Hayya Asher, Hayya, Hayya Asher, Hayya. This morning, हम सुबह गा रहे थे जो सराफीम गाते हैं. सराफीम, perhaps one of the highest dimension of the angels, who are in the immediate sacred presence of the Most High God. उनका नाम है सराफीम. उनके 6 wings हैं. With 2 wings they cover their faces. With the other 2 they cover their entire body. They employ only 2 wings to fly in the air. And they keep singing before the majestic throne of the Father. वो क्या गाते हैं? गाइए मेरे साथ. Kadush, Kadush, Hashem Yahuwah Sabayo. Kadush, Kadush, Hashem Yahuwah Sabayo. Kadush, Kadush, Hashem Yahuwah Sabayo. Kadush, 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 Hashem Yahuwah Sabayo. Hallelujah. मैं जो हूँ सो हूँ, मेरा नाम है. मैं जो हूँ सो हूँ, मेरा नाम है. मैं जो हूँ सो हूँ, मेरा नाम है. सूरत को तेरी अपनी हथेली पर मैंने खोद लिया है. सूरत को तेरी अपनी हथेली पर मैंने खोद लिया है. मैं जो हूँ सो हूँ, मेरा नाम है. मैं जो हूँ सो हूँ, मेरा नाम है. मैं जो हूँ सो हूँ, मेरा नाम है. मैं जो हूँ सो हूँ. मैं जो हूँ सो हूँ, मेरा नाम है. हालेलुया. आज हम प्रार्थना भी करेंगे. पहले मैं वचन परमेश्वर का आपके साथ बांटूंगा. एक अद्भुत संदेश. परमेश्वर का वचन है ही अद्भुत, है ही अनूठा, है ही निराला. हालेलुया. इसे हम शायद कंटिन्यू करेंगे, लेकिन आज हम वचन के बाद प्रार्थना करेंगे. आप सभी अपनी प्रार्थना विनतियाँ परमेश्वर के हजूर में उठाइएगा. तो मैं आपको लेके चलना चाहता हूँ जॉन्स गॉस्पल चैप्टर नंबर 4. आज सुबह मैं थोड़ी सी बात कर रहा था इसके ऊपर. जॉन चैप्टर 4 और
फोर का फोर, योहन्ना चार का चार, यहां पे लिखा एंड ही मस्ट नीड्स गो थ्रू समरिया। यीशु मसीह के विषय में लिखा है। मैंने आपको सुबह बता रहा था, अगर आप ग्रीक टेक्स्ट पढ़ेंगे योहन्ना चार की चार, तो ओरिजिनल ग्रीक टेक्स्ट में लिखा है यीशु मसीह को पवित्र आत्मा ने मजबूर किया कि यीशु मसीह सामरिया में से होके जाए। और मैंने आपको बताया कि यहूदी लोग कभी भी सामरिया में से निकलते नहीं थे। जब यहूदी लोग गुलामी में गए बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर की, जो लोग पीछे रह गए, ज्यूइश लोग नहीं गए, वो असीरियन लोगों के साथ मिक्स हो गए, दे इंटर मैरिड विद द असीरियन। तो असीरियों के संग जब वो मिक्स हुए तो वो एक मॉन्ग्रेल रेस बन गए, मिक्स ब्रीड, जिन्हें समैरिटन कहा जाता है। और यहूदी लोग इनसे कोई सरोकार नहीं रखते थे। जब यहूदियों को, नॉर्दर्न किंगडम के ज्यूइश लोगों को सदरन किंगडम में, यहूदा में, यरूशलम जाना होता था, तो वो यर्दन नदी को पार करके परली तरफ चले जाते थे, और यर्दन नदी के संग संग होके फिर यर्दन पार करके यरूशलम में आते थे। वो लंबा राउट लेते थे, इसलिए कि वो सामरिया में से गुजरना नहीं चाहते थे। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है यूहन्ना चार की चार में, होली स्पिरिट ने यीशु मसीह को विवश किया। स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड कंपेल्ड जीसस, जॉन 4:4 ओरिजिनल ग्रीक टेक्स्ट पढ़ेंगे, वहां लिखा है होली स्पिरिट कंपेल्ड जीसस दैट ही शुड गो थ्रू सामरिया। जीसस ब्रोक एवरी सोशल टबू, जीसस वेंट अगेंस्ट एवरी सोशल इग्नोमिनी, एवरी सोशल इनजस्टिस, एवरी काइंड ऑफ पार्शियलिटी, एवरी सॉर्ट ऑफ रेसिज्म, एवरी काइंड ऑफ इवल सोशल प्रैक्टिस, जीसस सर्टनली डिबंक्ड। पवित्र आत्मा यीशु मसीह को लेके गया। और मैं आज सुबह आपको बता रहा था कि यीशु मसीह एक जवान यहूदी है, 30 years old, और कुएं की मुंडेर पे बैठा। यहां पे लिखा है 5 वचन में, देन कमेथ ही टू अ सिटी ऑफ समरिया विच इज कॉल्ड साइकर नियर द पार्सल ऑफ द ग्राउंड दैट जेकब गेव टू हिज सन जोसेफ। यीशु मसीह अपने पुरखों की जमीन में आ रहा है। यहां लिखा है 6th verse में, नाउ जेकब्स वेल वॉज देयर, जीसस देयरफॉर बीइंग वेरीड विद द जर्नी सैट दस ऑन द वेल एंड इट वॉज अबाउट 6th hour। 6th hour का मतलब 12 बज रहे थे दोपहर के, और यीशु मसीह कुएं की मुंडेर पे बैठ गया। और क्या लिखा है, देयर कमेथ अ वुमन ऑफ समरिया टू ड्रॉ वॉटर एंड जीसस सेथ टू हर गिव मी टू ड्रिंक। वहां पे क्या होता है, सामरी औरत आती है दोपहर के समय, स्त्रियां अक्सर दोपहर को नहीं जाती थी पानी भरने, सुबह सुबह ऐसे सारे काम स्त्रियां कर लेती थी। लेकिन ये जो औरत है ये उस समय नहीं जाती है जिस समय बाकी सारी स्त्रियां पानी भरने जाती हैं, ये दोपहर के समय गई हुई है। और इसका अगर आप पढ़ेंगे 8th verse, फॉर हिज डिसाइपल्स वर गॉन अवे अनटू द सिटी टू बाय मीट। यीशु मसीह ने अपने चेलों को पर्पजली भेज दिया है भोजन लेने के लिए, ताकि यीशु मसीह इस औरत के साथ मुलाकात कर सके। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, ये जो सामरी औरत है इसकी मॉरल लाइफ बहुत क्वेश्चनेबल है। शी मैरिड 5 times एंड डिवोर्स्ड, और मे बी द मैन जस्ट डिजर्टेड हर, एंड 6th time शी इज हैविंग अ मैन बट दैट इज सॉर्ट ऑफ अ लिव इन रिलेशनशिप। शादी नहीं हुई है, लिव इन रिलेशनशिप जो आजकल ट्रेंड कर रहा है दुनिया में। शैतान, आपको मालूम सबसे एंशंट इंस्टीट्यूशन मनुष्य के समाज में है शादी, मैरिज, और शैतान
मैरिज को अटैक कर रहा है। जो मैरिज यहोवा ने चाही है, जैसी यूनियन यहोवा ने बनाई बिटवीन मेल एंड फीमेल, उसे बहुत जबरदस्त ढंग से पूरी दुनिया में अटैक किया जा रहा है। LGBTQ, समझ रहे हैं आप? मैंने सुना कि अभी 72 जेंडर स्पेसिफिकेशंस आ गई हैं। अभी जेंडर फ्लूड आ रहा है, आपके घर में बच्चा पैदा होता है, आप अब हॉस्पिटल में उसका जेंडर नहीं स्पेसिफाई कर सकते। हॉस्पिटल आपको बोलेगा लेट द चाइल्ड डिसाइड वेदर द चाइल्ड इज गोइंग टू बी अ गर्ल और अ बॉय, इवन दो चाइल्ड इज अ बॉय, येट यू नो दे वुड से जेंडर फ्लूड। तो कैसी दुनिया है जिसमें आप और हम जी रहे हैं, अंधकार से भरी हुई दुनिया है। यीशु मसीह इस स्त्री से मिलना चाहता है। इसके जीवन में 6 पुरुष आ चुके हैं ऑलरेडी, अब 7वां पुरुष इसकी प्रतीक्षा कर रहा है। 6 मर्द आए इसके जीवन में, 7वां सिद्ध सर्वांग सिद्ध मर्द, जिसमें कोई कमी नहीं, कोई घटी नहीं, अद्भुत है, अनूठा है, निराला है। ये 7वां मर्द इस औरत की प्रतीक्षा कर रहा है कुएं की मुंडेर पे बैठ के, और उसे कहता है मुझे पानी पीने के लिए दे। तो वो यीशु मसीह के ड्रेस से, डेमीनर से, अपैरल से जज करती है और यीशु मसीह को कहती है, देन सेथ द वुमन ऑफ समरिया अनटू हिम, हाउ इज इट दैट दाउ बीइंग अ जू आस्केस्ट ड्रिंक ऑफ मी, विच एम आई वुमन ऑफ समरिया, फॉर जूज हैव नो डीलिंग विद द समैरिटन्स। तो यीशु मसीह क्या कहते हैं, एक बहुत जबरदस्त स्टेटमेंट वर्स नंबर 10 में, जीसस आंसर्ड एंड सेड अनटू हर, इफ दाउ नोएस्ट द गिफ्ट ऑफ गॉड, अगर तू परमेश्वर के गिफ्ट को जानती। कौन है ये परमेश्वर का गिफ्ट? ये परमेश्वर का गिफ्ट है प्रभु यीशु मसीह। प्रभु यीशु मसीह ईसाइयों का गुरु नहीं है, प्रभु यीशु मसीह नया धर्म चलाने वाला नहीं है, प्रभु यीशु मसीह लोगों का धर्म बदलने वाला नहीं है, प्रभु यीशु मसीह किसी नए समाज की रचना करने वाला नहीं है, फाउंडर नहीं है ईसाई धर्म का। यीशु मसीह यहोवा का गिफ्ट है, स्वर्ग के परमेश्वर का गिफ्ट है पूरी मैनकाइंड के लिए। हालेलुया। कुरिन्थियों की पत्री में लिखा है, ही इज द अनस्पीकेबल गिफ्ट ऑफ ग्लोरी, अनस्पीकेबल गिफ्ट ऑफ ग्लोरी, महिमा का मनुष्य के शब्दों से परे वरदान है यीशु मसीह। लोग दुनिया में बहुत से वरदान ढूंढते हैं ना, प्रेरित पौलुस कहता है वरदानों की धुन में रहो, लेकिन आपको मालूम स्वयं प्रेरित पौलुस ही लिखता है द जीसस इज द गिफ्ट, ही इज द गिफ्ट ऑफ ग्लोरी, द अनस्पीकेबल गिफ्ट ऑफ ग्लोरी। तो भाई और बहनों, क्यों यीशु मसीह को नहीं ढूंढते आप? यीशु मसीह को ढूंढें, यीशु मसीह को परसू करें, यीशु मसीह को पाले मुकम्मल तौर पे, सारे वरदान उसके अंदर है। हाथी के पाँव में ही सबका पाँव है, तो क्यों ना हमारी खोज, क्यों ना हमारी तड़प, क्यों ना हमारी ललक खुदावंद यीशु मसीह ही हो। हम उसे ढूंढें, उसके पीछे भागें, उसे तलाश करें। हालेलुया। तो प्रभु कहते हैं, इफ यू न्यू द गिफ्ट ऑफ गॉड एंड हु इट इज दैट सेथ टू दी गिव मी ए ड्रिंक, दाउ वुडेस्ट हैव आस्ट ऑफ मी एंड आई वुड हैव गिवन यू द लिविंग वॉटर। मैंने सुबह आपको बताया था कि यहूदी लोगों का कस्टम होता था कि जब औरतें पानी भरने के लिए जाएं, तो वो आपको मालूम एलियाजर ने, जिसे इब्राहिम ने भेजा अपने पुत्र के लिए बहू ढूंढने के लिए, पत्नी ढूंढने के लिए, उसने क्या साइन रखा कि जो वो लड़की पानी भरती होगी वो मैं उससे पानी मांगूंगा और वो मेरे ऊँटों को भी पानी पिलाएगी, वही होगी जिसे यहोवा ने चुना होगा। तो ये कर्टसी होती थी औरतों की कि वो पानी पिलाती थी। और अगर आप पढ़ेंगे थोड़ा जूइश हेरिटेज, तो औरतें जब कुएं पे पानी भरने जाती थी, वो एक थैला भी उनके संग होता था, उस थैले में
कप होता था क्ले का, उस कप में वो पानी डाल के देती थी, जैसे एक छन्ना सा होता है ऐसा होता था। तो वो औरत यीशु मसीह जब उससे पूछते हैं मुझे पीने के लिए पानी दे, तो वो औरत यीशु मसीह को आपको मालूम क्या कहती है? वो औरत यीशु मसीह से कहती है, मेरे प्याले को कई पुरुषों ने, कई मर्दों ने अपने होठों से छुआ है। पर यीशु मसीह उसे कहते हैं, डोंट वरी, आई एम स्टिल विलिंग टू टच योर कप विद माई लिप्स। ऐसा है हमारा दयालु यीशु मसीह। वो एक गंदे घिनौने कटोरे को भी अपने पवित्र होठों से छूना चाहता है। हालेलुया। और क्या लिखा वचन में? प्रभु कहते हैं, अगर तू जानती कि मैं कौन हूं, मैं स्वर्ग से आया वरदान हूं, मैं जीवन के जल का झरना हूं, आई एम द फाउंट ऑफ लिविंग वाटर, मैं जीवन के जल का झरना हूं। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, मैं जीवन के जल का झरना हूं। आपको मालूम, यहोवा परमेश्वर अपने नबी जर्मिया के द्वारा एक कंप्लेन करता है, इसराइल ने यहोवा को त्याग दिया है, इसराइल ने यहोवा की व्यवस्था को पांव के नीचे रौंद दिया है, इसराइल यहोवा की विधियों पे नहीं चल रहा, यहोवा के हुक्मों पे नहीं चल रहा, इसराइल ने अपनी पीठ अपने सृजनहार की ओर की है। तो यहोवा परमेश्वर जर्मिया नबी के द्वारा एक कंप्लेन दर्ज करता है अपनी कौम के खिलाफ। जर्माया चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 13, व्हाट डज द लॉर्ड से? द लॉर्ड से थ्रू जर्माया, माई पीपल हैव कमिटेड टू हॉरेंडस मिस्टेक्स। कुछ ट्रांसलेशन में लिखा है, माई पीपल हैव कमिटेड टू ग्रेट सिंस, मेरी प्रजा ने दो बड़े पाप किए हैं। एक पाप क्या है? उन्होंने मुझे त्यागा, दे फरसुक मी। यहोवा परमेश्वर कहता है, दे हैव अबेंडन्ड मी, मुझे त्याग दिया है, मैं हूं जीवन के जल का झरना, आई एम द फाउंटेन ऑफ एवर लास्टिंग वॉटर। हालेलुया। आई एम द स्ट्रीम ऑफ लिविंग वॉटर, माई पीपल अबेंडन्ड मी, जर्माया 2:13। आपको मालूम, द वर्ड फॉर फाउंटेन, द हिब्रू वर्ड फॉर फाउंटेन, आई एम गोइंग टू गिव यू सम इटिमोलॉजिकल स्टडी एंड इट्स गोइंग टू बी रियली प्रोफाउंड। आई मे नॉट बी एबल टू फिनिश इट टुनाइट, वील कंटिन्यू इट इन 2 or 3 or 4 सीरीज। वी विल टॉक अबाउट द लिविंग वॉटर, द फाउंटेन ऑफ एवर लास्टिंग वॉटर। फाउंटेन के लिए हिब्रू वर्ड है मखोर। मखोर, आपको मालूम मखोर का मतलब क्या है? मखोर का मतलब है सोर्स ऑफ लाइफ, जीवन का स्रोत, सोर्स ऑफ प्लेजर, सोर्स ऑफ इनर कंटेंटमेंट, सोर्स ऑफ कंप्लीट सेटिस्फैक्शन। आपकी अंदर की प्यास को मुकम्मल तौर पे बुझाने वाला। आपको मालूम, न्यू टेस्टामेंट वॉज रिटन इन कोइने ग्रीक। पॉल द अपोस्टल हैज डन मेजोरिटी ऑफ द राइटिंग इन द न्यू टेस्टामेंट। आपको मालूम, प्रिंस पलूस ने न्यू टेस्टामेंट में फॉर मैन, मनुष्य के लिए जो ग्रीक वर्ड है, वो ग्रीक वर्ड है एंथ्रोपोस। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, यूहन्ना रचित सुसमाचार 7:37-38 में, John 7:37-38, Jesus says, if any man is thirsty, let him come unto me. And the word for man that John employs in the Greek, Koine Greek, the word is anthropos. मनुष्य को ग्रीक में कहा जाता है anthropos. Paul has used this word for over 100 and some times in the New Testament. मनुष्य anthropos है ग्रीक में। आपको मालूम anthropos का मतलब क्या है? Anthropos is the same word where you get the English word anthropology. The science that deals with man is called anthropology. Even the genetic department also is called anthropology. Genes ki study ko bhi anthropology kaha jata hai. Aur jo manushya pe research karte hain vigyanik, unhe anthropologist kaha jata hai. Aapko malum, Jesus says, if any man is thirsty, Jesus is saying, if any anthropos is thirsty, let him come unto me.
आपको मालूम एंथ्रोपॉस, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एंथ्रोपॉस इन ग्रीक? यूनानी में एंथ्रोपॉस का मतलब होता है ए क्रीचर दैट इज क्रिएटेड विद ए डिवाइन वैक्यूम, एक ऐसी रचना जो अंदर से खाली है, ए क्रीचर हु इज एम्प्टी ऑन द इनसाइड. एवरी ह्यूमन बीइंग रिगार्डलेस ऑफ देयर रिलीजन, देयर कल्चर, देयर एथनिसिटी, देयर बिलीफ, देयर क्रीड, देयर नेशनैलिटी, दे ऑल आर एम्प्टी ऑन द इनसाइड. हर मनुष्य वो किसी धर्म, किसी जाति, किसी संस्कृति से संबंध क्यों ना रखता हो, परमेश्वर का वचन बताता है हर मनुष्य अंदर से खाली है. हर मनुष्य के अंदर एक वैक्यूम है, खला है, खालीपन है. यू नो हु कैन फिल दिस वैक्यूम? ओनली द क्रिएटर गॉड कैन फिल दिस वैक्यूम. दिस वैक्यूम इज ऑन द इनसाइड ऑफ एवरी मैन. हालेलुया. जीसस सेज इफ एनी एंथ्रोपॉस इज थर्स्टी लेट हिम कम अनटू मी, वो मेरे पास आए. तो मैंने बताया कि जिर्मिया में परमेश्वर कहता है माई पीपल हैव अबेंडेंड मी, मुझे त्याग दिया. मैं हूं मखौर, मैं हूं सोर्स ऑफ लाइफ, मैं जीवन का स्रोत हूं. आई एम द सोर्स ऑफ प्लेजर, मैं आनंद का, हालेलुया, मैं आनंद का एक ही एक वसीला हूं, प्लेजर का. आई एम द वन हु कैन गिव कंप्लीट सेटिस्फैक्शन, आई एम द वन हु कैन गिव टोटल कंटेंटमेंट ऑन द इनसाइड. तुमने मुझे त्याग दिया. इज़राइल ने जब प्रभु को त्याग दिया, जो सच्ची संतुष्टि, सच्ची तसल्ली अंदर से दे सकता है, जब उन्होंने उसे त्यागा, आपको मालूम वो क्या कर रहे हैं? दे आर सर्विंग सेल्फ, वो अपने आप की सेवा कर रहे हैं. एंड दे आर एब्सोल्युटली इम्पावरिश्ड बिकॉज दे आर सर्विंग देयर सेल्फ. दे आर कट ऑफ फ्रॉम याहवे, यहोवा से कट चुके हैं और यहोवा ही जीवन का स्रोत है. आपको मालूम हिब्रू में फाउंटेन के लिए दो शब्द हैं. एक शब्द है मखौर, जो मैंने आपको बता दिया, विच इज इन हिब्रू लेक्सिकन में H6979 नंबर वर्ड है, मखौर. मखौर का मतलब क्या है? मखौर का मतलब है बहता हुआ पानी, बहता हुआ पानी, करंट पानी का जो चल रहा है, बहता हुआ पानी, वो है मखौर, जीवन से लबालब भरा हुआ पानी. दूसरा वर्ड है झरने के लिए आयन. आपको मालूम आयन का मतलब आंख भी होता है. गिविंग मी ट्रबल, एक सेकेंड आप होल्ड करें. हालेलुया, वन सेकेंड ओनली. हालेलुया, प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड, थैंक यू जीसस. आप सभी को सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, मुझे मैसेज कर दीजिए प्लीज. अब ध्यान से सुनिएगा, बहुत अद्भुत बातें आपको बताने जा रहा हूं. परमेश्वर कहता है, मैं आयन पे बाद में बात करूंगा, अभी मैं मखौर पे बात कर रहा हूं. परमेश्वर कहता मैं मखौर हूं, मैं कल कल बहता हुआ जीवन देने वाला अनंत झरना हूं, एक ऐसा स्रोत हूं, एक ऐसा झरना हूं जिसकी ना तो आपको बिगिनिंग मिलेगी और जिसका ना आपको एंड मिलेगा. एक ऐसा चश्मा, कहाँ से शुरू हुआ आप नहीं जान पाएंगे, कहाँ वो चश्मा समाप्त होता आप नहीं जान पाएंगे. आबे हयात का, जिंदगी का बहता हुआ दरिया. मखौर का मतलब है बहता दरिया, लबालब कलकल बहता हुआ दरिया. हालेलुया. आपको मालूम परमेश्वर अपने वचन में क्या वायदा करता है? परमेश्वर अपने वचन में, मैंने इस पे बहुत जबरदस्त एक टीचिंग प्रभु ने मुझे दी थी, परमेश्वर आपकी आंख के आंसुओं को इकट्ठा करता है. टीयर, टीयर फ्लास्क होती हैं, रोमन्स लोग के पास भी होती थी, उसमें निकलने वाले टीयर को कलेक्ट किया जाता है. आपके आंसू बहता झरना है, परमेश्वर उन्हें कलेक्ट करता है. हालेलुया. आपकी आंख के आंसुओं को मेमोरियल के तौर पे हेवन में रखा जाता है. लेकिन आपको मालूम दुख की बात क्या है? दुख की बात यह है कि आज क्रिश्चियनिटी में सूखी आंखें हैं और ड्राई हार्ट है. आंसुओं की धारा बहती ही नहीं और दिल में चश्मा फूटता ही नहीं है.
मुझे पता नहीं मालूम कितनी बार मैं रोता रहता हूँ, कई बार रात को उठ के रोता रहता हूँ। कोई वजह नहीं है, कोई दुख नहीं है, कोई मुसीबत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। चश्मा बहता है यीशु मसीह की हजूरी में। हालेलुया। बस ग्रेटिट्यूड का, अप्रिसिएशन का चश्मा बहता रहता है। आपको मालूम आंसुओं की एक बहुत ज़बरदस्त लैंग्वेज है जो यहोवा परमेश्वर समझता है। वहाँ पे आपको शब्दों को इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं। यू डोंट हैव टू एम्प्लॉय वर्ड्स व्हेन यू कैन प्रे ए टीयरफुल प्रेयर। हालेलुया। तो आयन भी चश्मा है। आँख, आयन और मखौर, फाउंटेन एक ही बात है। हालेलुया। मैं एक वचन आपको देना चाहता हूँ, मेरे संग पढ़िए साम 36, जबूर 36, 36 जबूर, उसमें से कुछ पढ़ना चाहता हूँ आपके लिए। साम 36 एंड आई एम गोइंग टू रीड वर्स नंबर 8 एंड 9। 36 जबूर 8 और 9 वचन, सुने क्या कहता प्रभु का वचन। दे शैल बी अबंडेंटली सेटिस्फाइड विद द फैटनेस ऑफ दाई हाउस एंड दाउ शैल्ट मेक देम ड्रिंक ऑफ द रिवर ऑफ दाई प्लेजर। दाउ शैल्ट मेक देम ड्रिंक ऑफ द रिवर ऑफ दाई प्लेजर। कुलमिंदर कौर जी, इफ यू क्राई एंड देर इज नो रीजन, दैट्स एब्सोल्यूटली फाइन। वेन द होली स्पिरिट मूव्स अपॉन अवर हार्ट्स एंड वेन वी आर ड्रॉन अप इन टू वेरी इंटीमेट प्रेजेंस ऑफ द ऑलमाइटी, द चेंबर्स ऑफ ग्रेटिट्यूड जस्ट बस्ट आउट एंड वी जस्ट क्राई बिफोर हिम फॉर नो राइम एंड रीजन। दैट इज नॉट काइंड ऑफ यू नो, कुछ लोग कहते हैं कि आप मच्योर नहीं हो रहे हो, दैट जस्ट काइंड ऑफ अ वल्गर यू नो इमोशनल डिस्प्ले। एब्सोल्यूटली नॉट, डू नॉट बी डिसीव्ड बाय सच काइंड फॉल्स टीचिंग। हालेलुया। आपके आंसू प्रभु की दृष्टि में बहुमूल्य हैं, तभी तो वो उन्हें संभाल के रखता है। आप वचन में देखें, सब की आंसुओं की प्रार्थना यहोवा ने सुनी, केवल एक की नहीं सुनी, उसका नाम है ईसाओ, उसकी प्रार्थना नहीं सुनी गई, उसके अलावा सब की आंसुओं की प्रार्थना यहोवा परमेश्वर ने सुनी। अब सुनिए मैं आपको जो वचन देना चाहता हूँ, वचन में क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा है 8 वचन में, दे शैल बी अबंडेंटली सेटिस्फाइड विद द फैटनेस ऑफ दाई हाउस, तेरे घर की फैटनेस से वो संतुष्ट होंगे। एंड दाउ शैल्ट मेक देम ड्रिंक ऑफ द रिवर ऑफ दाई प्लेजर, तू उन्हें अपने प्लेजर के दरिया से पिलाएगा। द रिवर ऑफ दाई डिलाइट, प्लेजर, तेरे आनंद के दरिया में से उन्हें पिलाएगा। आपको मालूम परमेश्वर ने आदम को बनाया और आदम को बनाने के बाद कहाँ रखा, गार्डन ऑफ ईडन में, गार्डन ऑफ ईडन में रखा। आपको मालूम है कि एक गार्डन ऑफ ईडन स्वर्ग में था, ब्यूटीफुल गार्डन ऑफ ईडन, वहां पे लूसीफर को रखा था, ही यूज्ड टू मिनिस्टर बिफोर गॉड, लेकिन उसमें इनिक्विटी पाई गई बिकॉज ऑफ हिज ट्रेडिंग, ही वॉज ट्रेडिंग अनराइचियसली and God discovered iniquity in him and he was lifted up with pride, so God cast him out of the heavenly garden of Eden. Then God brought that garden of Eden here upon the earth. Garden of Eden existed in a different dimension. God did not create Adam inside the garden of Eden. God created Adam outside and put him in the garden. Hallelujah. गार्डन ऑफ ईडन, आपको मालूम ईडन का मतलब क्या होता है, ई ई ई ईडन, अलफ एंड डान, दान का जो गोत्र है वो नाम है और उसके आगे लगा है अलफ, अलफ जो पहला लेटर है, ईडन। ईडन का मतलब आपको मालूम क्या होता है, प्लेजर, आनंद, भरपूर आनंद, दैट इज व्हाट क्या है ईडन। तो प्रभु यहां पे क्या कह रहा है वचन में, 8 वचन में, दाउ शैल्ट मेक देम ड्रिंक ऑफ द रिवर ऑफ दाई प्लेजर, द रिवर ऑफ ईडन, तू उन्हें अदन के दरियाओं में से पिलाएगा। हालेलुया। द रिवर ऑफ ईडन,
दे शैल ड्रिंक फ्रॉम द रिवर ऑफ ईडन प्लेजर परमेश्वर के आनंद हालेलुया लिविंग फाउंटेन में से जीवन के चश्मों में से आबे हयात के दरियाओं में से खुदावंद का कलाम कहता है तू उन्हें पिलाएगा जिंदा पानी। आपको मालूम जिंदा पानी हिब्रू वर्ड क्या है? खाए मायम मायम खाए मायम खाए मीन्स लाइफ खाए मायम जिंदगी के पानी। और आपको मालूम जिंदगी के पानी कैसे पानी है? जिंदगी के पानी बहते पानी है बहते चश्मे हैं जिंदगी के पानी। हालेलुया फ्लोइंग वाटर पल्सेटिंग विद लाइफ एंड जुबिनेशन एंड विगर एंड एवरलास्टिंग यूथ उन फाउंटेन में से यहोवा परमेश्वर आपको पिलाएगा। हालेलुया ये खाए मायम आपको मालूम बाइबल में हेवन को स्वर्ग को क्या कहते हैं? स्वर्ग को कहते हैं हशमायम। वहां पे भी मायम है पानी। हालेलुया रूहानी जिंदगी के चश्मे। हालेलुया हशमायम मायम है वहां पे। हमारे देश में भी जब बच्चा पैदा होता है छोटा मम बोलता है पानी को मम मम उसे बुलाया भी जाता है मायम पानी खाए मायम जीवन के पानी बहते पानी। हालेलुया बहते आपको मालूम ये बहते पानी क्या है? ये बहते पानी है रूहाक का सिंबल रूहाक। यीशु मसीह कहते हैं हवा कहाँ से आती है रूहाक कहाँ से आती है और रूहाक किधर जाती है कोई नहीं जानता। निकुदेमस को बता रहा है खुदावंद यीशु मसीह कि रूहाक किधर से आता है और रूहाक किधर को जाता है। बाइबल में रूहाक का कुदुश कहते हैं पवित्र आत्मा को रूहाक। कहां से आता है रूहा किधर जाता है नोबडी नोज। और जो नया जन्म पाया है वो भी ऐसा है उसे कोई जज नहीं कर पाता। ही मूव्स लाइक रूहाक। हालेलुया रूहाक क्या है? जिंदगी का श्वास है ब्रेथ है ब्रेथ है रूहाक। आपको मालूम आपके शरीर में खून है और खून बहुत वाइटल है। आपके खून के अंदर वाइट एंड रेड कॉर्पसल्स हैं। आपके शरीर में जो खून है आपके हार्ट में आता है एक मिनट में 70-80 टाइम्स आपका हार्ट धड़कता है। आपका हार्ट क्या करता है? आपका हार्ट ब्लड को पंप करता है और आपका ब्लड नीचे आपकी किडनीज में जाता है क्लेंज होता है फिर रिसाइकल होता है फिर क्लेंज होता है फिर रिसाइकल होता है। आपको मालूम बाइबल में लिखा है द लाइफ ऑफ द फ्लैश इज इन द ब्लड। लेविटिकस में लेवी व्यवस्था में परमेश्वर ने ये बात अपने संतों को इसराइली लोगों को आज से 3750 साल पहले बता दी। लेकिन मालूम विज्ञान ने यह बात कब ढूंढी? लगभग 120 साल पहले। विज्ञान देखिए कितना पीछे चल रहा है। हालेलुया यहोवा के प्रकाशन से यहोवा ने जो रेवलेशन जो प्रकाशन बनी इसराइल को दिया है वो अद्भुत है और पारलौकिक है। आपको मालूम ये बाइबल जो है इट इज बियॉन्ड द ब्लू स्काइज देर इज एन इंटीग्रेटेड मैसेज दैट हैज कम फ्रॉम बियॉन्ड टाइम एंड स्पेस। सो दिस कैन नॉट बी डिकोडेड इन टाइम एंड स्पेस। यू हैव टू हैव रूहाक हु इज कम फ्रॉम बियॉन्ड टाइम एंड स्पेस। ओनली ही कैन डिकोड द बाइबल देन ओनली यू कैन अंडरस्टैंड इट। आप थियोलॉजी से हार्मोन्यूटिक से अपोलोजेटिक से इधर ज्ञान हासिल कर सकते हो हिब्रू ग्रीक का और इनके काले अक्षरों का लेकिन इसे डिकोड करता है रूहा का कुदुस यहोवा का इटर्नल स्पिरिट ही आपको खुदावंद के कलाम को सिखा सकता है। आपको मालूम जीवन ब्लड में है खून में और खून आपकी पूरी बॉडी में दौरा करता है। यहाँ आपके ब्रेन से लेके आपकी टोज तक ब्लड घूमता है आपकी बॉडी में। और ब्लड क्या करता है आपको मालूम? ब्लड आपके डीएनए में आपकी बॉडी में ट्रिलियंस ऑफ डीएनए के सेल हैं इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन सेंटर में न्यूक्लियस है। आपके जो सेल हैं ट्रिलियंस ऑफ सेल वो जिंदा हैं। आपके सेल्स के अंदर क्या है आपके डीएनए में आपके डीएनए और आरएनए में क्या है? आपकी सारी इंफॉर्मेशन है। आप एडम से कनेक्ट हुए हो आप नू के तीन बेटों से शेम हाम यफेस से कनेक्ट हुए हो वो सारी हिस्ट्री है आपके डीएनए में सारी हिस्ट्री। डैलस में जेनेटिक साइंटिस्टों ने किसी मनुष्य का एक स्क्वायर इंच डीएनए निकाला उसे कंप्यूटर पर डिकोड किया। आपको मालूम
6 लाख पन्नों की किताब छप गई। ATGTC जो इन्फॉर्मेशन है, जो पूरा अंदर मैकेनिज्म यहोवा परमेश्वर ने बनाया है, जो इतनी माइन्यूट इन्फॉर्मेशन है, उसको कलेक्ट करने में 6 लाख पन्ने लगे 1 स्क्वायर इंच DNA के। सोचे आपके अंदर कितनी इन्फॉर्मेशन है। इसीलिए भजन लिखने वाला कहता है, ब्लेस द लॉर्ड ओ माय सोल एंड ऑल दैट इज विद इन मी ब्लेस हिज होली नेम। आपके अंदर ट्रिलियंस ऑफ जीनोम हैं, वो जीवित हैं, उनके अंदर इन्फॉर्मेशन है, वो खाते हैं और टॉक्सिन निकालते हैं बाहर। वो क्या खाते हैं, उनको कौन फूड देता है? आपका ब्लड उनके लिए न्यूट्रिएंट लेके जाता है। और आपको मालूम, वचन में लिखा है आपके खून में जीवन है। तो मान लो कोई किसी का गला दबा देता है तो इंसान मरेगा या नहीं? एब्सोल्युटली मरेगा। अब आप कहेंगे ब्लड तो उसके अंदर ही है, फिर भी कैसे मर गया? आपको मालूम है इस बात का, ब्लड इज एरोबिक, एरोबिक है ब्लड। ब्लड के अंदर जो जीवन है, उस जीवन को कंटिन्यू करने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत है। एरोबिक है ब्लड, उसे ऑक्सीजन चाहिए। अगर आपके ब्लड के अंदर कॉन्स्टेंटली ऑक्सीजन नहीं जाएगी, सांस लिया आपके लंग्स में गया, लंग्स से हार्ट में गया, आपके ब्लड के जो कॉर्पसल्स हैं उनके अंदर ऑक्सीजन जाती है। जब ऑक्सीजन आपके ब्लड के अंदर जाती है, आपका ब्लड फ्लो करता है। क्यों लोग कोरोना वायरस से मरे हैं लोग, आपको मालूम क्यों? क्योंकि कोरोना जो वायरस है वो ह्यूमन DNA के संग लैच कर जाता है और रेप्लिकेट करने लगता है, DNA को खा जाता है। लोगों के प्लेटलेट काउंट कम क्यों होते हैं इस बीमारी से? क्योंकि वो खाने लगता है अंदर से आपके सिस्टम को, और अंदर लैच कर जाता है आपके DNA, RNA से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करके रेप्लिकेट करने लगता है, अपने जैसे गंदे विशेष वायरस से भरे सेल बनाने लगता है आपकी बॉडी में। और आप प्रॉब्लम कहाँ आती लोगों को प्रॉब्लम आती है सांस में, क्योंकि आपके लंग्स के जो सैक्स हैं एयर के, उनको वो निमोनिया कर देता है, एक तरह से ठंडा कर देता है, आपको ऑक्सीजन नहीं मिलती। आप सांस ले भी रहे हैं लेकिन आपकी बॉडी ऑक्सीजन डिफिशियंट है। कैसे? आप ऑक्सीजन ले जरूर रहे हैं लेकिन आपके ब्लड सेल ऑक्सीजन लेके आपके DNA तक नहीं पहुंच रहे। जो ऑक्सीजन है आपके ब्लड के रक्ताणुओं में मिक्स होनी चाहिए। आपके ब्लड सेल ऑक्सीजन को लेके आपके DNA के अंदर घुसेंगे, आपके DNA के ब्लॉक्स हैं वो ऑक्सीजन वहां पे छोड़ेंगे और आपके सेल जिंदा रहेंगे। वो ब्रीद करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और टॉक्सिन बाहर निकालते हैं, और खून सारे टॉक्सिन को बाहर निकालता है और आपकी किडनियां उसकी सफाई का काम करती हैं। हालेलुया। तो इंसान मर जाएगा गला दबा दिया जाए, क्यों? क्योंकि उसे ऑक्सीजन नहीं मिली। ऑक्सीजन फिजिकल दुनिया में ऑक्सीजन चाहिए, आत्मिक दुनिया में पाक रूह चाहिए। पवित्र आत्मा ऑक्सीजन का सिंबल है। पवित्र आत्मा के बगैर आप जिंदा नहीं हो, यू आर नॉट लिविंग। पवित्र आत्मा के बगैर आप एग्जिस्ट कर रहे हो। पवित्र आत्मा के बगैर आपका वजूद है। बाइबल में क्या लिखा है? बाइबल में लिखा है, जिसके पास यीशु मसीह है उसके पास जीवन है, जिसके पास यीशु मसीह नहीं उसके पास जीवन नहीं। तो इस दुनिया में करोड़ों लोग हैं जो यीशु मसीह जिनके अंदर नहीं है, तो क्या वो जिंदा नहीं है? बिल्कुल जिंदा नहीं है वो असल में। बाइबल के अनुसार उनके पास वजूद है, अस्तित्व है, वो एग्जिस्ट कर रहे हैं लेकिन जीवन नहीं है उनके पास। आपको मालूम क्यों? क्योंकि यीशु मसीह ने कहा, जीवन मैं हूं। वचन में लिखा, जिसके पास खुदा का बेटा है उसके पास जीवन है। तो ये कौन सा जीवन? अब सुनिए ध्यान से, बाइबल में दो जीवन की बात है नए नियम में। प्रेरित पौलुस जीवन के लिए दो शब्द यूनानी में लिखता है। एक शब्द है बायोस, बायोस से निकलता है बायोलॉजी। ये बायोस जीवन माँ की कोख में पैदा होता है। जब पिता के 23 क्रोमोसोम मदर के एग के अंदर के 23 क्रोमोसोम के संग मिलते हैं, 46 क्रोमोसोम से माँ की कोख में एक बच्चा बनने लगता है। उस बच्चे के पास क्या है? उस बच्चे के पास है बायोस जीवन, जिसे जहाँ से बायोलॉजी निकलती है, बायोलॉजिकल लाइफ है उसके पास। लेकिन एक और जीवन है, वो वही जीवन है जो परमेश्वर जी रहा है स्वर्ग में, वही जीवन जो यीशु मसीह जी रहा है। क्या लिखा है यूहन्ना रचित सुसमाचार में? यूहन्ना रचित सुसमाचार में लिखा है, इन हिम वॉज द लाइफ एंड द लाइफ वॉज द लाइट ऑफ मैन।
यीशु मसीह में जीवन था और वो जीवन मनुष्यों की ज्योति था। यीशु मसीह के अंदर जो जीवन है वो अक्षय जीवन है, अखंड जीवन है, एवर लास्टिंग लाइफ है यीशु मसीह के अंदर। आपको मालूम नए नियम में उसके लिए क्या शब्द है? जोए, जेड ओ ई, जी ओ ई, जोए, जोए काइंड लाइफ। ये है गॉड काइंड लाइफ। अगर आपके अंदर यीशु मसीह आ गया, आपने नया जन्म पाया, आपके अंदर जोए काइंड लाइफ है, आपकी स्पिरिट में, आप बायोस लाइफ, अपनी अपनी एनाटॉमी में, अपनी बायोलॉजी में बायोस लाइफ जी रहे हैं, लेकिन आपके पास अनंत जीवन है जिस समय खुदावंद यीशु मसीह आपके जीवन में आ गया। हालेलुया। आपको मालूम अगर ऑक्सीजन नहीं ब्लड में मिक्स होगी, आपके सेल को न्यूट्रिशन नहीं मिलेगी, समझ रहे, और मौत हो जाएगी। आपको मालूम जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो मौत को बाइबल में हिब्रू में क्या कहते हैं? मालूम आपको क्या कहते हैं? मौत को हिब्रू में कहते हैं डमूत। डमूत, मूत वर्ड से मौत वर्ड निकला है, डमूत। अब मैं आपको बताना चाहता हूं, यहोवा परमेश्वर ने मिट्टी को लिया। यहोवा परमेश्वर, विराट परमेश्वर, अविनाशी परमेश्वर, यू नो गॉड, सम पीपल आर हियर हु वोंट नो हिंदी, सो आई विल जस्ट स्पीक लिटिल बिट इन इंग्लिश। गॉड टुक अ लिटिल टाइनी लंप ऑफ क्ले, he kneaded in his hand, he molded it, and with his hand he created a statue of clay. He created the nose with clay, lips with clay, ear with clay, eyes, everything he created with clay, even the inner organs he created with clay. But that statue was an idol. Murti tha wo, wahi word likha yahan pe Hebrew mein, idol, murti tha, kyunki usme koi jeevan nahi tha. Then what happened? After God created that statue of clay, He created everything, all the external feature and the inner organ out of clay. Then the Almighty Creator blew His breath, Neshama Chayim, Hebrew word, Neshama Chayim, into the nostrils. Here, into that statue of clay, He blew His breath here. From here, the breath of God, Neshama Chayim, Chai, God's life. From here, where did the life of God go? Into the lungs, and those lungs were made of clay, and when the Neshama Chayim entered the lungs began to expand and shrink. Life entered the lungs. Sabse pehla, the very first breath that Adam took, he inhaled and exhaled, that breath was given by his creator. Wo lungs mein jeevan aa gaya, the lungs began to pulsate with life, and that heart, you know, that was created out of clay and had no life previously, the moment Neshama Chayim, the breath of God, entered into the lungs, life came in the heart, and the heart began to pulsate. And you know the eyes in that statue of clay, God created with the dust, with the clay, and there was no light. But you know what happened when the life entered, Neshama Chayim entered into that statue of clay? That statue of clay flipped his eyelids and opened up his eyes. And he saw Jesus there. Jesus was the one who created him. And that man, Adam, could see Jesus and have fellowship with Jesus. वो यीशु मसीह को देखता था, यीशु मसीह से संगति करता था। आपको मालूम क्यों? क्योंकि यीशु मसीह और आदम दोनों की एक ही क्लास थी। हालेलुया। वो दोनों संगति कर सकते थे जब तक आदम ने पाप नहीं किया, और उसके अंदर वो सांस चल रहा है यहोवा का। और आपको मालूम परमेश्वर ने क्या कहा? परमेश्वर ने कहा, द डे यू ईट द फ्रूट दाउ शैल्ट श्योरली डाई। द मूथ ही सेड, डेथ विल हैपन टू यू, यू विल डाई इन इफ यू डिसओबे मी। डिसओबेइंग द लॉर्ड इज डेथ इवन टुडे। दैट ऑर्डिनेंस हैज नेवर चेंज्ड। ओबेइंग द लॉर्ड इज लाइफ। Walking in the light, in the Torah, walking in the instructions of God is life. And disobeying, going contrary to the instructions of the Lord, is sure death. आपको मालूम परमेश्वर ने उस मनुष्य को, स्टैच्यू ऑफ क्ले को, एडम कहा। क्या कहा? आदम। आपको मालूम हिब्रू वर्ड क्या है? आलेफ दालेथ मैम, आलेफ दालेथ मैम, आलेफ इज गॉड,
the ox, the head, the creator. Aleph is God. परमेश्वर ने अपना आप उसके आगे लगा दिया. आपको मालूम अलफ दलित मैम जो दो अक्षर हैं, दलित मैम से क्या बनता है? दलित मैम से बनता है दामा. दामा का मतलब होता है ब्लड, खून. हिब्रू में खून को कहते हैं दामा. दलित मैम आदम के नाम में तीन अक्षर हैं, अलफ दलित मैम. दो अक्षर हैं दलित मैम, ब्लड, ब्लड के आगे लग गया अलफ यहोवा. वो ब्लड है उसके अंदर जो बनाया यहोवा ने जमीनी, और उसके अंदर खुद है खुदावन. हालेलुया. तो वो पाटली स्वर्गीय और पाटली पृथ्वी का है. अलफ दलित मैम ब्लड है उसके अंदर, और ब्लड के आगे है यहोवा परमेश्वर. आपको मालूम प्रभु ने कहा जिस दिन तू फल खाएगा तू सचमुच मर जाएगा. और मौत के लिए वर्ड है डमूथ. आपको मालूम डमूथ का मतलब क्या होता है? क्या होता है डमूथ का मतलब? डमूथ, डाम, डाम ब्लड, ब्लड बिकम्स साइलेंट. दामा इज ब्लड, डामूथ, योर ब्लड विल बिकम क्वाइट. व्हेन अ पर्सन डाइज हिज ब्लड इज बिकम क्वाइट. क्योंकि ब्लड में जो जीवन है रूहा है. मैं ये मानता हूं कि ब्लड के अंदर ही पाक रूह वास करता है. वो जो आत्मा है मनुष्य का वो ब्लड में से निकल के चला जाता है, और ब्लड क्वाइट हो जाता है, शांत हो जाता है. डामूथ मीन्स योर ब्लड हैज पॉज्ड, योर ब्लड इज नॉट डूइंग द टॉकिंग, योर ब्लड इज अ लिविंग एंटिटी. बाइबल सेज व्हेन केन स्लू हिज ब्रदर हिज ब्लड स्पिल्ड ऑन द ग्राउंड and the blood began to cry unto God. Blood was crying because the innocent blood was spilled. And the blood of first martyr who was murdered by his own brother was crying unto God and saying, take my revenge. And the blood of Yahusha HaMashiach who was also martyred, who was slain as a substitute for our sins, who became your and my ransom on the cross of Calvary. Wo kya hua? वचन में लिखा वो खामोश था. जब उसके ऊपर मुकदमा चलाया, रात को पकड़ा, उसको लान तान किया, उसको मारा, तमाचे मारे, उसके मुंह पे थूका, वचन में लिखा जीसस वॉज क्वाइट. जीसस बिकेम क्वाइट. दामूथ, ही वॉज साइलेंट. दामूथ का मतलब होता है ब्लड क्वाइट हो जाता है. आपका ब्लड बोलता नहीं है. दैट इज व्हाट डेथ इज. ये है मौत. आपका ब्लड क्वाइट हो जाता है. क्यों लिखा है लिविटिकस में परमेश्वर ने? परमेश्वर ने कहा डू नॉट ईट ब्लड, खून को मत खाना. क्यों? क्योंकि खून में जीवन है. और परमेश्वर ने कहा खून पापों की अटोनमेंट है. ब्लड विल अटोन द सिन. और निशामा खाई है, निशामा खाई, जीवन ब्लड के अंदर है, इसलिए ब्लड को मत खाना. तो जो ब्रेथ है, श्वास है, वो ब्लड को जीवन देती है. और ब्लड बहता है, जब तक ब्लड बहता है तब तक जीवन है. जब ब्लड रुक जाता है, बहता नहीं है. आपको मालूम जब मौत आती है तो ब्लड बहना रुक जाता है. ब्लड आपकी बॉडी के ऑर्गन में ट्रैवल नहीं करता, ब्लड को ऑक्सीजन ट्रैवल कराती है. इसी तरह रूह, परमेश्वर का रूह आपकी बॉडी के अंदर जीवन देता है, जीवन प्रदान करता है. नेचुरल में आपको O2 चाहिए, ऑक्सीजन, और सुपर नेचुरल में आपको रूहा का कदुष चाहिए, पाक रूह चाहिए, यहोवा का रूह चाहिए. हालेलुया. ऑक्सीजन आपकी बॉडी में ब्लड को फ्लो करती है, ब्लड चलता है वेन्स के अंदर, आर्टरीज के अंदर, कैपिलरीज के अंदर आपके ब्लड चलता है, आपकी बॉडी ग्रो करती है, ब्लड आपको नर्चर करता है. इसी तरह पाक रूह आपकी स्पिरिट सोल बॉडी को नर्चर करता है. हालेलुया, हालेलुया. तो यहोवा परमेश्वर क्या कहता है, इसे मैं फिर कंटिन्यू करूंगा. ये बहुत डीप स्टडी है, अभी तो मैंने सिर्फ हल्का सा टच किया है. मैं आपको जर्मिया नबी की पुस्तक में लेके जाना चाहता हूँ. जर्माया, वी विल कंटिन्यू इट लेटर. हालेलुया, इट्स वेरी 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 डीप, वेरी प्रोफाउंड. आई एम टेलिंग यू, आई हैव जस्ट स्टार्टेड स्क्रैचिंग द सर्फेस. तो जर्मिया में चले आप, जर्मिया
नबी की पुस्तक उसका 2 अध्याय, जर्मिया 2 अध्याय का 13 वचन पढ़ें। हालेलुया, जर्मिया 2 का 13 पढ़िए, क्या लिखा है। माई पीपल हैव कमिटेड टू ईवल, 2 सिन किए, ईवल की मेरे लोगों ने। दे हैव फॉरसेकन मी द फाउंटेन ऑफ लिविंग वाटर, किसे त्यागा इसराइल ने, फाउंटेन ऑफ लिविंग वाटर, मखौर को त्यागा, मखौर, हालेलुया, जीवन देने वाले फाउंटेन को, मखौर को इसराइलियों ने त्याग दिया और क्या किया, फाउंटेन ऑफ लिविंग वाटर, एंड ह्यूड देम आउट सिस्टर्न्स, ब्रोकन सिस्टर्न दैट कैन होल्ड नो वाटर, उन्होंने हौद बनाए हैं। आपको मालूम इसराइल ने क्या किया, इसराइल जब कनान में आके बस गया उन्होंने यहूदी धर्म बनाया, जब उन्होंने यहूदी धर्म बनाया उन्होंने यहूदी रीति रिवाज बनाए, यहूदी परंपराएं बनाई, उन्होंने मनुष्यों की शिक्षा इकट्ठी की, जिसे हम कहते हैं हलागा एंड हगाडा, जिसे हम कहते हैं मिशना, जिसे हम कहते हैं टेलमड, जिसे हम कहते हैं गमारा, ये सब उन्होंने अपने रब्बियों की, अपने उस्तादों की कॉमेंटरीज को इकट्ठा किया यहोवा के कलाम के ऊपर। फिर उन्होंने ओरल लॉ, मूसा की व्यवस्था को वो नहीं मानते थे, ओरल लॉ जिसे वो हलागा कहते थे, ओरल लॉ को, और जो उन्होंने इंटरप्रिटेशन की पुराने नियम की जिसे वो हगाडा कहते थे, उसमें से उन्होंने गमारा बनाया, गमारा में से मिशना निकाला, उसके बाद एक क्लासिक बुक बनाई जिसमें रब्बियों की शिक्षा थी, उनके उस्तादों की शिक्षा थी, उसका नाम है टैलमुड, और वो यहोवा के कलाम को नहीं मानते थे। पढ़ लीजिए मत्ती में, मरकुस में, मरकुस 7:6 में खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं, खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं, ये होठों से मुझे प्रभु प्रभु कहते हैं, इनका दिल मुझसे दूर है। क्यों दिल दूर है, क्योंकि ये मेरा वचन नहीं सिखाते, ये अपने रब्बियों का, अपने उस्तादों का वचन सिखाते हैं, ये इंसान के रीति रिवाज और इंसान की परंपराओं को सिखाते हैं, ये इंसान के मज़हब को, यहूदी मज़हब इंसान का मज़हब है, समझ रहे हैं आप, जो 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 उन्होंने यहूदी धर्म बनाया वो इंसान का बनाया हुआ है, उन्होंने यहोवा परमेश्वर को निकाल दिया, उन्होंने अपने लिए धर्म बना लिया यहूदी धर्म, और वो रब्बियों की उस्तादों की शिक्षा को सिखाते हैं और यहोवा के कलाम को रद्द करते हैं। यीशु मसीह यूहन्ना रचित सुसमाचार में यहूदियों से कहता है अगर तुम मूसा को पढ़ते और मूसा को जानते तो तुम मेरे पास आते, क्योंकि मूसा तो मेरी गवाही देता है। वो मूसा को नहीं पढ़ते थे, अपने परंपराएं, अपने रीति रिवाज, अपने रब्बियों की शिक्षा, अपने एल्डर की शिक्षा वो सिखाते थे लोगों को, जैसा कि हाल आज कलीसिया का है, 100% कलीसिया का वही हाल है। कलीसिया भी बड़े बड़े पापा डैडियों को, अपोसलों को, प्रोफेसर पापा को मानती हैं, फायर प्रोफेसर पापा, प्रोफेसर डैडी, उनको ऐसे देखते हैं। यहोवा का कलाम नहीं है उनके पास, ना यहोवा की हजूरी है, वो उनकी बनाई परंपराएं, उनकी बनाई रीतियां, वो उन्हें सिखाते हैं किसी और का कलाम मत सुनना, किसी और का मत सुनना, अगर आप नहीं है तो मेरी सीडी चला लेना, वहां पे वो सीडी चला के इबादत कर लेना, किसी और से मत सुनना। क्यों, अंदर डर है उनके कि किसी और जगह जाके कहीं सच्चा कलाम सुन लेंगे तो मेरे भेद खुल जाएंगे। आज भी वही हालत है कलीसिया की, आज भी हलागा है, हगाडा है, आज भी भाई और बहनों लोग गमारा पढ़ रहे हैं, आज भी लोग टैलमुड पढ़ रहे हैं, आज भी मिशना पढ़ रहे हैं, आज भी रब्बियों की, उस्तादों की, किसी का कोई फेवरेट सेलिब्रिटी पास्टर है, किसी का कोई पापा डैडी सेलिब्रिटी पास्टर है। यीशु मसीह कहाँ है बताएं, कहाँ यीशु मसीह का सच्चा कलाम है, कहाँ वो लोग यीशु मसीह के सच्चे राह सिखाते हैं, यीशु मसीह का सच्चा राह क्या है। यीशु मसीह कहता है स्ट्रेट फाटक से घुसो, तंग फाटक से, स्ट्रेट फाटक, थिलीबो, ग्रीक वर्ड है थिलीबो, थिलीबो आपको मालूम, थिलीबो का मतलब क्या है, तंग फाटक, स्ट्रेट इज द गेट एंड नैरो इज द वे दैट लीड्स टू लाइफ, स्ट्रेट इज द गेट एंड नैरो इज द वे दैट लीड्स टू लाइफ, बट ब्रॉड वे लीड्स टू डेथ। प्रभु कहते हैं स्ट्रेट गेट है, नैरो पाथ है, स्ट्रेट के लिए वर्ड है थिलीबो, थिलीबो वर्ड से शब्द निकलता है थिलिप्सिस, थिलिप्सिस का मतलब होता है सताओ, जो 7 साल का सताओ आएगा जमीन के ऊपर, यकूब की पीड़ा, उसका नाम है ग्रीक में थिलिप्सिस,
थिलीबों से थिलिप्सिस निकलता है। यह जो मार्ग है यह तंग है, सकरा है, इसमें सताव है आपको, इसमें आपके शरीर की काट छाट की जाएगी, इसमें आपके जिस्म की अभिलाषाओं को जगवेदी पे डाला जाएगा, आपको जला दिया जाएगा, होम बलि करके चढ़ा दिया जाएगा आपको। प्रतिदिन आपको उस पीतल की जगवेदी पे होम बलि करके चढ़ाना है, डेली आपको चढ़ाना है। कुर्बानी खत्म नहीं हुई है, पढ़ लीजिए रोमियो की पत्री 12 अध्याय, वहां पे प्रेरित पौलुस कहता है भाइयों अपनी देहों को जीविता मन भावता और पवित्र बलिदान करके चढ़ाओ। डेली अपने शरीर को आपको चढ़ाना पड़ेगा जिंदा, परमेश्वर को मन भावता और पवित्र। तीन लेवल हैं आपकी देह के, हमारी बॉडी की पवित्रताई की 3 dimension है। 3 levels एट विच आवर बॉडी इज sanctified एंड consecrated एंड इज सेट अपार्ट फॉर गॉड। द फर्स्ट लेवल इज होली, देन द नेक्स्ट लेवल इज प्लीजिंग इन द आईज ऑफ गॉड, देन द थर्ड लेवल इज पवित्र। पहला पवित्र, फिर जीवित और मन भावता। पवित्र, होली, जीवित, लिविंग और मन भावता। परमेश्वर के दिल को पसंद आए आपकी बॉडी, आपकी बॉडी से परमेश्वर प्रसन्न हो। मैं बॉडी की बात कर रहा हूं। रोमन्स चैप्टर नंबर 12 वर्स नंबर 2 पढ़ें, वहां पे लिखा है अपनी देह को जीविता मन भावता और पवित्र बलिदान करें, डेली यहोवा की जगवेदी पे चढ़ाएं। फिर लिखा यही है तुम्हारी स्पिरिचुअल सर्विस। आप यहोवा की सेवा करना चाहते हो? अगर मैं पूछूं हाउ मेनी ऑफ यू वांट टू सर्व द लॉर्ड, यू विल सर्टनली लिफ्ट अप योर हैंड। यू नो हाउ यू कैन सर्व द लॉर्ड, रीड रोमन्स चैप्टर 12 वर्स 2। इफ यू डू नॉट ऑफर अन टू गॉड योर बॉडी एज होली लिविंग एंड pleasing sacrifice in the eyes of God, holy, living and pleasing to God, you are not serving God at all. It begins by setting apart your body. तो ये जो straight gate है, ये straight gate थलीबो, यहाँ पे आपके flesh को काटा जाएगा, home बलि करके चढ़ाया जाएगा, फिर आपको क्रूस उठाना पड़ेगा, फिर आपको अपने आप का इनकार करना पड़ेगा। फिर आप ये नहीं कह सकते मैं बहुत बड़ा पापा हूँ, बहुत बड़ा डैडी हूँ। मुझे पापा कह सकते हो कि मेरे पास स्पेशल राइट है, आप ये कभी नहीं कह सकते थे, बिकॉज यू पुट ऑन द क्लोक ऑफ सेल्फ डिनायल। अपने आप को इनकार करने के वस्त्र आपने पहने हैं और आप चल रहे हो थलीबो, जो स्ट्रेट गेट से आप चल रहे हो हुडोस। हुडोस का मतलब है मार्ग, तंग मार्ग पे। हालेलुया। और आप अपने शरीर की वासनाओं को, शरीर की कामनाओं को प्रतिदिन क्रूस पे चढ़ाते हो और आप अपनी मर्जी नहीं, सेल्फ के लिए नहीं जी रहे, अब आप यीशु मसीह के लिए जी रहे हो। आपको मालूम प्रेरित पौलुस गलतियों की पत्री में क्या लिखता है? प्रेरित पौलुस कहता है फॉर आई हैव बीन क्रूसीफाइड विद क्राइस्ट। प्रेरित पौलुस आपको मालूम क्या देखता है? प्रेरित पौलुस देखता है क्रूस के ऊपर 2 लोग चढ़ाए गए हैं, ऐसे नीचे यीशु मसीह चढ़ाया गया, यीशु मसीह के ऊपर कीलों से पौलुस को भी क्रूस पे चढ़ाया गया है। दोनों को देखता है वो। पौलुस अपने सेल्फ को देख रहा है, सेल्फ, ये जो सेल्फ है आपका, आप इसकी सेवा करते हो, ये सेल्फ आपको दौड़ाए फिर रहा है संसार की सेवा के लिए, वासना के लिए, संसार की सभी चीजें जो यूहन्ना पत्री में लिखता है, आंखों की अभिलाषा, शरीर की अभिलाषा और जीविका का घमंड। हालेलुया। तो भाई और बहनों, कौन ये सच्ची शिक्षा देगा आपको कलाम की? यहोवा परमेश्वर कहता है मेरी प्रजा ने मुझे त्यागा, मैं मखौर हूं, बहता जल हूं मैं। अगर बहता रहेगा खून आपके अंदर, ऑक्सीजन मिलेगी तो खून बहता रहेगा और आप जीवित रहेंगे। अभी कुछ डॉक्टर लोग भी सुन रहे हैं मुझे, शायद वो एग्री होंगे मेरे साथ, ये खुदा के कलाम से बता रहा हूं आपको, प्रकाशन की, रेवलेशन की बातें। ऑक्सीजन जब एरोबिक काम करती रहेगी आपकी ब्लड स्ट्रीम में, आपको न्यूट्रिशन मिलती रहेगी, आपके जीनोम को, आपके ऑर्गन्स को, आप जीवित रहेंगे। जैसे ब्लड का फ्लो रुक जाएगा, ऑक्सीजन मिलनी बंद होगी, आपकी मौत हो जाएगी, डमूत हो जाएगा। प्रभु कहता है तू सचमुच मरेगा जिस दिन तू क्या करेगा, परमेश्वर की आज्ञा तोड़ना, आपके ब्लड के अंदर ऑक्सीजन को रोकना, परमेश्वर की आज्ञा तोड़ना, आपकी आत्मा में परमेश्वर के रूह के बहाव को रोकना है। परमेश्वर बह रहा है, परमेश्वर हर समय बह रहा है, हर समय फ्लो कर रहा है। हालेलुया। परमेश्वर स्टैग्नेंट नहीं है, स्वर्ग के अंदर स्टैग्नेंसी नहीं है, स्वर्ग में कोई चीज ठहर नहीं रही, हर चीज फ्लो कर रही है।
परफेक्ट लाइफ फ्लो है हेवन के अंदर हर चीज में। प्रभु कहता है उन्होंने मुझे त्यागा और उसके बाद उन्होंने क्या किया, जो लिविंग फाउंटेन को त्यागा और उन्होंने हौद बनाए हैं। आपको मालूम ये जो हौद हैं, हौदों के अंदर जो पानी होता है, जब पानी स्टैग्नेंट होता है तो पानी के अंदर ऑक्सीजन खत्म हो जाती है, पानी डिके करने लगता है। आपको मालूम स्विमिंग पूल जो होते हैं, स्विमिंग पूल को अगर आपने बढ़िया बना के रखना है तो आपको कॉन्स्टेंटली स्विमिंग पूल को साफ करना पड़ेगा, पानी गंदा निकालना पड़ेगा, वरना स्विमिंग पूल के अंदर मच्छर, तरह तरह के कीड़े, बैक्टीरिया पैदा होने शुरू हो जाएंगे और आपका स्विमिंग पूल में नहाना हाइजीनिक नहीं होगा। अगर वहाँ पे पानी साफ होता रहेगा, फ्लो होता रहेगा तो जीवन होगा। इन लोगों ने हौद बनाए हैं, इन हौदों के अंदर जो पानी है वो डेड है, डेड पानी पी रहे हैं लोग। बहुत सारी चर्च के अंदर लोग पानी पी रहे हैं, पादरी पानी पिला रहे हैं उनको, डेड है वो पानी। थियोलॉजी होगी उसके अंदर, वो अल्फा कोर्सेज कराते होंगे, किसी और ऑर्गेनाइजेशन के कोर्सेज आपको पढ़ाते होंगे, लेकिन पानी भाई और बहनों डेड है वो, क्योंकि उसके अंदर रूहा का कुदुश नहीं है। जैसे खून में ऑक्सीजन नहीं है तो डेड हो गया काम। प्रभु कहता है उन्होंने हौद बना लिए हैं, हौद है अपने धर्म, अपने पंथ, अपनी चर्चेज, अपनी डिनोमिनेशन, अपने बना लिए रस्ते, हम अपने हिसाब से चलेंगे, हमारी अपनी चर्च कमेटी है, हम तो भाई बस गुड फ्राइडे ईस्टर को ही मनाते हैं तभी कन्वेंशन करेंगे, और हम तो क्रिसमस को ही मनाते हैं तभी करेंगे, जो बातें प्रभु के कलाम में है ही नहीं वो मानेंगे और जो प्रभु के कलाम में वो नहीं मानेंगे, क्योंकि हमारी मेथोडिस्ट डिनोमिनेशन तो यही मानती है, क्योंकि हमारी बैप्टिस्ट डिनोमिनेशन तो यही मानती है, हमारी तो जड़ें वही हैं पीछे से। भैया तू पैदा किया गया था मखौर के द्वारा, लिविंग फाउंटेन ने तुझे पैदा किया है और तू उससे कट गया है, कट गया है। हालेलुया। सिस्टर्न का पानी पी रहे हैं, सिस्टर्न हौदों का, यहां पे लिखा है क्या कहता है प्रभु यहोवा, प्रभु यहोवा कहता है दे ह्यूड देमसेल्स आउट सिस्टर्न। कैसे सिस्टर्न है, ब्रोकन सिस्टर्न दैट कैन होल्ड नो वाटर, टूटे हुए हौद हैं, ब्रोकन सिस्टर्न है, हालेलुया, जिनके अंदर पानी क्या है, सेस पूल बन गया है, डेड पानी है, मुर्दा पानी है। इसलिए उस पानी की सफाई के लिए क्लोरीन डालनी पड़ेगी ताकि बैक्टीरिया मर जाएं उसके अंदर से। मखौर नहीं है, समझते आप मखौर कौन है, यहोवा मखौर है, लिविंग फाउंटेन है, हालेलुया। मैं इसके ऊपर बहुत गहरी टीचिंग है इसके ऊपर, कल एक सेशन मैं करूँगा 12:00 12:30 इंडिया के टाइम पे न्यूजीलैंड और फिजी के ग्रुप के लिए, लेकिन उससे पहले मैं इस सब्जेक्ट पे आपसे बात करना चाहूँगा कल फिर, हालेलुया। अब हम कुछ सभी प्रार्थना करेंगे। एक प्रार्थना की बिनती सिस्टर विनीता ने ऑस्ट्रेलिया से भेजी थी प्रीति के लिए, खुदावन ने उसी समय मुझे बताया कि उसका बच्चा बिल्कुल जीवित रहेगा, अच्छा रहेगा, और जो प्रार्थना विनतियाँ आप भेजना चाहते हैं हम उन्हें अभी परमेश्वर के चरणों में रखेंगे। अपनी प्रार्थना विनती आप भेज सकते हैं, हालेलुया। मैं आपके नाम परमेश्वर की हजूरी में प्लेस करने जा रहा हूँ, अपने नाम टाइप करके भेजते जाएं। खुदावन, लॉर्ड आई प्लेस रोजी सिंह एट द फुट ऑफ द क्रॉस, लॉर्ड आई प्लेस जसवीर सिंह सुरेंद्र एट द फुट ऑफ द क्रॉस, लॉर्ड आई प्लेस समीना अशरफ एट द फुट ऑफ द क्रॉस, लॉर्ड आई ब्रिंग जसवंत सिंह इन टू योर सेक्रेड प्रेजेंस, लॉर्ड आई ब्रिंग विनोदनी क्रिश्चन एंड विनोद क्रिश्चन इन टू योर सेक्रेड प्रेजेंस, लॉर्ड आई ब्रिंग दैनिश दैनिश इन टू योर ब्लेसड प्रेजेंस, आई ब्रिंग साबी सुरजीत एंड हिज फैमिली इन योर ब्लेसड प्रेजेंस, आई ब्रिंग रिबेका सेमोर फिलिप्स इन टू योर ब्लेसड प्रेजेंस, लॉर्ड लॉर्ड आई ब्रिंग Lord, I bring Ruby Sanghera in your blessed presence. Lord, I pray for Ruby Sanghera's sister who is hospitalized. I bring her into your presence. Lord, extend the lease of life for that woman. Lord, let her live on the earth that she may experience your love in a fuller dimension. I bring her, Lord, before your holy presence. And I also pray for Ruby Sanghera. I pray for Sunita Guria Kansavar. Bless her family, Lord, I pray. Lord, I pray in the name of Jesus for Brother Raman Khan and Reena Khan. May your hand be upon them, Lord. I pray for Hardeep Singh. Cover him under your blood. I bring Krishan Kumar into your presence, Lord. I bring Darshan Singh and his family
in your holy presence. Lord, I bring brother Sahil from Pakistan in your holy presence, Lord Jesus of Nazareth. Lord, I cover Angela Droach under the blood of the Lamb. Lord, I present her before the throne of grace and mercy. And our mother, Sunita Kaur, Lord, I place her into your nail-scarred palm, Lord Jesus of Nazareth. Hallelujah. Lord, bless Malkiyat Gill and his family. I place them, Lord, at the foot of the cross of Calvary. I pray for Harpal Singh Bajwa. Lord, open door for him to go to Czechoslovakia. Open the door for him. Bless his wife. She's fasting. Lord, there are many people who are fasting today. I pray for them that you energize them and strengthen them. I pray for Sara, that your hand be upon Sara. Lord, in the name of Jesus, Lord, I pray that you would bless Rajan Seth, that your hand will be over Rajan Seth, Lord, in Jesus' mighty name. Lord, that your blessed hand will be over Manjeet Singh, that you would bless Manjeet Singh, Lord. Lord, that your hand will be over Monica Sabharwal. And Lord, I present her son into your presence. Lord, the grip of his son's hand will become perfect. His body will begin to function properly in the name of Jesus. He will be able to use loo properly. He will be able to do his routine by himself. I release your angel around Monica Sabharwal's son right now in the realm of the Spirit, Father. Hallelujah. Lord, bless your servant, Pastor Satpal Singh, and his family and his household, Lord Jesus. Let your hand be upon your servant. Lord, bless Anita Rani. Bless Sukhvinder Kumar, Lord. May your hand be upon Sunita Rani and Sukhvinder Kumar. I pray for Kulminder Kaur. Lord, heal her allergies. No more allergies, Lord, in her body. I release your healing anointing. Lord, I pray for Navita, Lord. I pray that her kidneys will begin to function properly. I pray for Navita. I commend Navita in your blessed hand. I pray for Simon Masi and Komal Masi. Cover them under your blood. Lord, I pray for Manisha Singhi. Bless Manisha Singhi. Lord, bless the seed that she has planted in your kingdom. Lord, bless her whole family. May your hand be over her whole family. I bless Ravi Prakash Gupta and his whole family. I release your anointing, your favor, and your hand over brother Ravi Prakash Gupta and his family members that are not yet saved. May they come to know you, Lord. Lord, I pray for Gurpreet Singh, and Lord, I pray for Karamjeet Kaur. I cover them under the blood of the Lamb. I pray for Manohar Lal from Delhi. I pray for his family. Bless Manohar Lal and his household. May your hand be upon them. Lord, I pray for Aarti, Amarjeet Kaur's daughter, and their granddaughter, Grace and Mercy. Let your hand be upon Grace and Mercy, Lord. May the mercy of the Lord continually chase Grace and Mercy and never leave them. May the hand of the Lord be upon Grace and Mercy forever. Hallelujah. Lord, cover Krishan Kumar under your blood, Lord, and his family. I pray for Pinky, that your hand will be upon Pinky. Again, Lord, Ruby Sangera's sister, she will experience you, Lord. Experience your family, Lord. I pray, Lord, for Sunita Guria's husband, and I pray for Sherlyn, their daughter. I release your anointing and your mighty hand. Lord, bless Jasveer Kaur. Lord, I pray, energize Jasveer Kaur spiritually. Lord, I pray in the name of Jesus, let the fountain flow on the inside of her. Let the life pulsate that comes from Ruha Kakadosh into the heart, soul, and mind of Jasveer Kaur. Bless Lena Davidson and her husband. They are doctors, Lord. They work among COVID-19 people. I thank you that you protected their hand, protected their family, that your hand be upon them. And Lord, yes, of course, we pray for President Donald Trump and his wife, Lord. We cover them under the blood of the Lamb. Lord, we know that you have already given him a landslide victory. Lord, we shall see all the forces of darkness. They will bite dust in the United States of America. No anarchy, no civil unrest. All the forces of darkness that are fueling, Lord, this kind of anarchy in the United States of America, they will subside by your mighty hand. I pray for Mamta Sabharwal Grover, that your hand will be upon Mamta Sabharwal Grover in the mighty name of Jesus of Nazareth. Lord, I pray for Shakila and brother Raman's cousins, sister Yasmin, who has kidney stones. I pray for them, Lord God. I cover them under the blood who are in Pakistan. May their eyes open up and may they see you, Jesus. And their daughter Rebecca and Michelle, I cover under the blood of the Lamb.
And Lord, I pray for Darshan Singh's daughter and son, that Lord, they will intellectually grow up. Lord, that there will be academic excellence in their life, and Lord, they will do very, very well in their exams. Lord, I pray for Sangeeta Kajla, brother Lalit's sister, and brother Lalit's brother-in-law. I cover them under the blood of the Lamb. May they be healed of everything that is, Lord, inward in their stomach, in the mighty name of Jesus. I pray for Mandeep mother, that your hand will be upon him. I pray for Meenu Sood and her husband. You cover them under your blood, Lord Jesus. I pray for Manjeet Masi's mother, that your hand will be upon them, Lord Jesus. Hallelujah. Lord, I pray for Tanuja Seth, that you bless Tanuja Seth. Bless Tanuja Seth's husband. Bless their whole family. Bless, Lord, bless them physically. Give them good health. Bless their business, everything that they do. May they prosper, Lord, I pray in the name of Jesus. And Lord, I pray once again for Yash, Monica's son, that your hand will be upon him. Lord, there will be substantial change, Lord, in his body. Hallelujah. In his anatomy. Lord, even that it will be staggering thing for the doctors. Hallelujah. Thank you, Lord. खुदावंद हम तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरे नाम को महिमा देते हैं. आई प्रे फॉर मनीषा सिंगीज़ फादर इन लॉ हु इज़ पैरालाइज्ड, दैट योर हैंड विल बी अपॉन हिम जीसस ऑफ नाज़रेथ. लॉर्ड, दैट योर हैंड विल बी अपॉन गुरप्रीत सिंह एंड हिज वाइफ करमजीत कौर. लॉर्ड, आई प्रे फॉर रेक्स एंड जोएल मलकियत सन्स. लॉर्ड, आई स्पीक योर ब्लेसिंग ओवर देम. हालेलुया. आई प्रे फॉर हरदीप सिंह लॉर्ड एंड हिज फैमिली मेंबर्स हु डू नॉट नो द लॉर्ड, that they will come to know the Lord. I pray for M. Gurvinder, Balvinder Masi. I pray for his family. Pray for his entire life, Lord, that he will love you and follow you wholeheartedly. Brother Sahil's father, I place in the hands of the Almighty. I pray for Sister Ritu, Lord, in Dubai. Lord, I pray that her pregnancy will be blessed, that delivery will be normal in the mighty name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Tera dhanyavad karte hain khudavan. Lord, I pray for Vedika also, Monica's daughter. Speak your blood over her in the name of Jesus. I pray for Mandeep, mother's mother. I speak your hand, your anointing over her. Thank you, Jesus. Tera dhanyavad ho. Khudavan, main Riya Grover ke liye bhi dua karta hoon. Riya Grover ko khudavan tere haath mein deta hoon. Lord, that you will provide Riya Grover a better job, rather much, much better job than she ever anticipated, Lord. You can do exceedingly and abundantly above all that we can ask you, that we can even anticipate or imagine, according to the power that worketh in us. Thank you, Father. We bless you, Lord. We bless your holy name. Holy name, Lord. I bless Emmanuel Sohota and his family, all Sohota family. I cover in the blood of the Lamb. Harshit Grover's work, I commend in the hands of the Almighty. I speak miracle for Harshit Grover, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Khudavan tera dhanyavad ho. Lord, I pray for Geeta. Lord, I pray for Prahlad, Geeta's husband. Lord, Prahlad will bend his knees before you. I bind the demon of addiction, alcohol, in Prahlad, Lord. Prahlad will come to know the Lord. I bind the forces of darkness around Prahlad. I bless Geeta, Lord. May your hand be upon Geeta. गिव गीता खुदावंद, गीता को सुख के दिन दे, गीता को आनंद से भरे दिन दे खुदावंद. हालेलुया. थैंक यू जीसस, तेरा धन्यवाद. हालेलुया, तेरी महिमा करते हैं खुदावंद, तेरे नाम को जलाल देते हैं खुदावंद. ये उपवास तेरी ओर से हैं, ये तेरे लिए हैं खुदावंद, ये किसी दिखावे या बनावटीपन के लिए नहीं है खुदावंद. तेरे हजूर में ठहरने का अनुग्रह हमारे ऊपर उंडेल खुदावंद. उंडेल खुदावन, जिन जिन लोगों ने उपवास रखा है उन्हें सुपर नेचुरल स्ट्रेंथ दे खुदावन, ताकि वो उपवासों में तेरे आगे ठहरे रहें. और बहुत सी जंजीरें टूटेंगी, बहुत सी योग टूटेंगी, बहुत से अंदरूनी बंधन टूटेंगे तेरे लोगों के खुदावन. खुदावन, तेरे लोग मखौर के पास आए, लिविंग फाउंटेन के पास. तू मखौर है, जीवन के जल का झरना खुदावन. हालेलुया. बहता दरिया यसु मेरा, आ इसमें तू डूब जा,
अपने जीवन के सागर की सारी कड़वाहट मिटा। बहता दरिया बहता दरिया ओ यसु मेरा बहता दरिया बहता दरिया। हालेलुया। मेरे संग आंखें बंद कीजिए, मिलके गाइए। मैं था बेफल शजर की तरह, था खाली खाली अबर की तरह। मैं था बेफल शजर की तरह, था खाली खाली अबर की तरह। मुश्किलें थी मेरे चारों सू, मुश्किलें थी मेरे चारों सू। यसु छू, यसु छू, यसु छू मेरे जीवन को छू, यसु छू मेरे जीवन को तू, यसु छू, यसु छू। मेरा जीवन बना दे नया, मेरे दिल के दरीचों में आ। मेरा जीवन बना दे नया, मेरे दिल के दरीचों में आ। मुझ में आए तेरी रंगबू, मुझ में आए तेरी रंगबू। यसु छू, यसु छू। प्यारे खुदावन, हम अपना जीवन तेरे हाथ में देते हैं। खुदावन, तेरे खून का साया, तेरे रूह का साया, तेरी आग की दीवार, तेरे फरिश्तों का साया और तेरे कलाम का रैमपार्ट बुलवाक हमारे इर्द गिर्द बना रहे। तुझे जलाल देते हैं। यीशु मसीह के जलाली नाम में इस दुआ को हम मांगते हैं, आमीन। कल सुबह अर्ली मॉर्निंग हम प्रार्थना करेंगे, जुड़ जाइएगा। 12:30 पे एक मीटिंग करेंगे जो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और फिजी वगैरह के ग्रुप के लिए, और एक मीटिंग हम और करेंगे। उसके बाद हम कल ट्रैवल करेंगे शाम को, और कल हम होली कम्युनियन भी करेंगे, प्रभु भोज भी करेंगे। खुदावंद आप सबको बहुत आशीष दे। सबको जय यीशु मसीह की।